हेलो फ्रेंड, तो देख सकते हैं ये मेरा बाबू है। अभी देखो इसको कुत्ता काट लिया है। देख सकते हैं कितना ज़्यादा घाव हो गया है। देखिए हम घर पे नहीं थे, बैंक गए थे, अभी आए तो पता चला है कुत्ता काट लिया। तो अभी गए थे डॉक्टर के पास लेकर। देख सकते हैं कैसे काटा था। बाबू क्या कर रहे थे? हाँ, क्या कर रहे थे बाबू? कैसे काटा था बताओ।